रहने देते आगे देगा जैसे तो मैं ऐसे करके बनाता हूँ कितने कितने बड़े पार्ट तो बहुत है बैठे ही नहीं कहते मैं बना देता हूँ ये तो खराब होती जा रही है तो पानी भी नहीं आ रहा इसका वाशर तो सही कर रहे हैं यार इसका गाड़ी पीछे क्यों जा रही है सड़क पे चढ़ गया तो पीछे हो खड़ा हो
यहाँ पे खत्म करके यहाँ से नहीं बनाओ, 10 मिनट हो गए।